वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडियाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर उपस्थितीत पत्रकार परिषद धुळे लोकसभा मतदार संघाच्या विकासासाठी कटिबद्ध असून काँग्रेस व भाजपाच्या विरोधात आमची उमेदवारी आहे विद्यमान खासदार डॉक्टर सुभाष भामरेंनी दहा वर्षात काय काम केले मनमाड इंदोर रेल्वे मार्ग चे दिल्या सुलवाडे जामफळ योजनात भ्रष्टाचार पाणी प्रश्नावर धुळेकरांना केवळ चॉकलेट देण्याचे काम केले असे वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडियाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सय्यद कासिम रसूल इलियास यांनी आज मूळ धुळे जिल्हा मराठी पत्रकार संघात माहिती दिली दरम्यान शहरातील रस्ते पाणी गटार बेरोजगारी सिंचनाचे प्रश्न उद्योगधंदे यांसह विविध प्रकारचे प्रश्न सोडविण्यासाठी वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडिया कडून धुळे लोकसभा मतदारसंघात मोहम्मद जैद यांनी उमेदवारी केली आहे ते सिलेंडर या निशाणीवर निवडणूक लढत असून त्यांना प्रचंड मतांनी विजयी करण्याचे आवाहन डॉक्टर इलियास यांनी केले आहे देशातील मतांचे विभाजन रोखण्यासाठी देशभरात पाचशे बेचाळीस लोकसभा मतदारसंघात व महाराष्ट्रातील सत्तेचाळीस लोकसभा मतदारसंघात इंडिया आघाडीला पाठिंबा दिला आहे केवळ धुळे लोकसभा मतदारसंघातच आमची लढाई या दोघांविरोधात आहे यावेळी सलीम शेख अपक्ष उमेदवार मोहम्मद जैद बाबू पिंजारी यांच्या सह पदाधिकारी उपस्थित होते मी शेख मोहम्मद पार्टी ऑफ इंडिया का अधिकृत उमेदवार लोकसभा मतदारसंघ से आ, हमने आज ये प्रेस इसलिए ली थी कि हम क्यों लड़ रहे हैं इलेक्शन और आगे हम इलेक्शन जीतने के बाद क्या डिलीवर करने वाले हैं इस संदर्भ में हमने इस प्रेस को लिया हम जानते हैं कि धुलिया के अंदर आप देख रहे हैं कि कई सालों से चाहे वो पिछली सरकार हो चाहे वो अभी जो दस साल की सरकार है या खासदार वगैरह जो चुनकर आए हैं उन्होंने कोई भी विकास का काम नहीं किया कोई भी रोजगार लाने का काम नहीं किया कोई भी जो प्रोजेक्ट है जैसे रेलवे का प्रोजेक्ट है एक प्रोजेक्ट जो है हमारे टेक्सटाइल मिनिस्टर देसाई साहब आए थे तो उन्होंने कहा था कि लॉजिस्टिक पार्क जो है वो अगर धुलिया में आता है तो बहुत से लोगों को रोजगार लगभग बीस से पच्चीस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा लेकिन उस पर भी इन लोगों का ध्यान नहीं गया अब बताइए कि धुलिया जैसे शहर में अगर लॉजिस्टिक पार्क जैसा प्रोजेक्ट आता है और उस प्रोजेक्ट में 20 से पच्चीस हजार लोगों को रोजगार मिलता है तो कितना फायदा होगा दुनिया के लिए बेरोजगारी कितनी कम होगी बेरोजगारी की वजह से आप जानते हैं कि कितनी बेकारी बढ़ रही है पानी का प्रश्न है इसी तरह से पानी पंद्रह पंद्रह दिन से आता है हमारी जो औरतें हैं घर की वो बहुत परेशान रहती हैं पानी को लेकर इन्हीं सारे मुद्दों को लेकर मैं मैदान में उतरा हूँ और मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर मेरी निशानी जो है वो सिलेंडर है सात नंबर का बटन है उस बटन को दबाकर मुझे ज़्यादा से ज़्यादा जिताएँ आज हमने एक सभा रखी है मौलवीगंज में रात नौ बजे तो मैं सभी से आवाज गुजारिश करता हूँ कि वो वहाँ पर पहुंचे और हमारी सभा को कवर करें धन्यवाद